वालेकुम प्यारे भाई, उम्मीद करते हैं आप सब भी दोस्त क्रियास होंगे। दोस्तों मैं मोहम्मद अदील बात करूँ डेरा गादी खान से। अल्हम्दुलिल्लाह आज आप दोस्तों के लिए एक प्यारा सा सेट लेकर आई। ये कुल टोटल 7 जानवर आपको दिखा रहा हूँ। इसमें 6 बकरियाँ और एक जो है ना वो ब्रीडर है अल्हम्दुलिल्लाह से। और वीडियो की जाने बनने से पहले आप दोस्तों एक रिक्वेस्ट है, मेरे यूट्यूब चैनल अदील गोड फार्म को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और मेरा फेसबुक का पेज भी है, उसे भी लाइक करें, फॉलो करें, ताकि उस पर मेरी तमाम हर आने वाली वीडियो आप दोस्तों को बआसानी के साथ मिल सके। अल्हम्दुलिल्लाह से जो आपको जानवर दिखा रहा हूँ ना, एक से बढ़कर एक जानवर है। और ये जो पट्ठे ना, ये सारी की सारी जो है ना वो क्रॉस हो गई हैं इसी ब्रीडर से। माशाल्लाह से ब्रीडर की आप क्वालिटी वगैरह चेक कर सकते हैं। और इनकी जो प्राइस वगैरह वो भी आपको बताऊंगा। अगर हमारी वीडियो अच्छी लग रही होगी आपने लाइक शेयर लाजमी करना अपने दोस्तों के साथ। इसमें अल्हम्दुलिल्लाह से 5 जो है ना 6 जो है ना राजनपुरी गुलाबी जानवर से, एक जो ना प्रिंट में डाली हुई है अबलग में माशाल्लाह से। और ये देख सकते हैं माशाल्लाह से ब्रीडर की क्वालिटी वगैरह भी। इनको जो हो गया ना एक 1.5 महीना हो गया ये क्रॉस होगी। इनके हवाने वगैरह भी मैं आपको चेक करवा देता हूँ, ठीक है। वीडियो अच्छी लगे लाइक शेयर आपने लाजमी करना। और हमारी कार्गो सर्वे जो ना पूरा आल पाकिस्तान में अवेलेबल है। इंशाल्लाह से जो भी पहले रब्ता करेगा इंशाल्लाह डील उन्हीं के साथ होगी। बाकी चीज़ आप चेक कर सकते हैं, इनमें से 2 चाहिए 3 चाहिए, इंशाल्लाह से कार्गो वो भी करवा देंगे। और जो इनकी प्राइस देंगे इंतहाई मुनासिब और जायज़ होगी। ये देख सकते हैं माशाल्लाह से। और ये 7 जानवर खड़े हैं अल्हम्दुलिल्लाह से। इनकी जो एज बता दूँ ना 10 महीने से लेकर 12 महीने वाले जानवर है। और ये सारी की सारी जो पट्टे ने ये क्रॉस हो गई। और ये चेक कर सकते हैं, इनमें से 2 चाहिए 3 चाहिए अल्हम्दुलिल्लाह से, वो आपको दिखा देंगे। आप इनकी स्क्रीनशॉट भेजिए, जो चीज़ आपको पसंद है इंशाल्लाह से वही चीज़ आपको लेके देंगे, ठीक है। बाकी कार्गो बाएतमाद के साथ होगी। ये चीज़ आप चेक करें और इनकी क्वालिटी वगैरह आप चेक। ये सारी के सारी पट्टे जो ना क्रॉस हो गई हैं। और जो इनकी प्राइस देंगे इंतहाई मुनासिब होगा। इस तरह का आपने रेट पहले कभी नहीं दी। आज आपके दोस्तों को ना धमाकेदार ऑफर दे रहा हूँ, ठीक है। 7 जानवरों की अगर ये जिस भाई को चाहिए ना ये आपको फाइनल मिलेंगे 17, या जिस भाई को पूरी लाट चाहिए ना ये आपको मिलेंगी 18,500 के हिसाब से। जो भाई पहले रब्ता करेगा इंशाल्लाह डील उन्हीं के साथ होगी। बाकी जो है ना ये देख सकते हैं, इनकी क्वालिटी वगैरह देखना, एक 1.5 महीना होगी ये सारी की सारी ये क्रॉस हो गई है ये। और ये गुलाबी में एक ब्रीडर डाला हुआ इनके अंदर, ये चीज़ आप चेक कर सकते हैं। ये देखें माशाल्लाह से 7 की लाट है, बड़ी भी लाट नहीं है। काफ़ी सारे दोस्त कहते हैं 2, ये देख सकते हैं काफ़ी सारे दोस्त ज़्यादा लाट नहीं ले सकते ना, इस वजह से आज उन दोस्तों के लिए ना ये 6-7 का ये जो ना अपना सेट लेके हैं बेहतरीन और प्यारी चीज़। अभी मैं आपको एक एक करके भी दिखा देता हूँ और इनकी प्राइस वगैरह वो भी आपको बता दिए। 18,500 के साथ इंतहाई प्राइस मुनासिब है, दूसरों की तरह नहीं 25 मांगे 22 मांगे, नहीं बिल्कुल फाइनल प्राइस है 18,500 के हिसाब से। इससे कहेंगे ना 1 रुपया भी कम नहीं होगा, ठीक है। 25-30 हज़ार वाला ये ब्रीडर भी आपको एक ही साथ दे रहे हैं। ये देख सकते हैं ब्रीडर की क्वालिटी वगैरह देखें। और ये जो डाली ना शौक की अबलग पीस में माशाल्लाह से ये देख सकते हैं। अभी मैं आपको इनको चला पिला के भी दिखाता हूँ और एक एक करके भी दिखा देता हूँ, ठीक है। अभी मैं आपको एक एक करके दिखाता हूँ, देख सकते हैं आप माशाल्लाह से। बाकी कार्गो पूरे पाकिस्तान में पाकिस्तान के जिस हिस्से में कहेंगे ना इंशाल्लाह से आपको कार्गो भिजवा देंगे बनाने। अभी मैं आपको एक एक करके भी दिखा देता हूँ, ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह से फार्मिंग करें, इन बकरियों में से आप घर बैठे लाख रुपया कमा सकते हैं अल्हम्दुलिल्लाह से। ये अगर ये 18,500 की अभी से ली ना, तकरीबन ये 5-6 महीने के बाद 50 से 60 हज़ार की ये बकरी सेल होगी, जब गबन तैयार और जब बच्चों के साथ बेचे। अभी मैं आपको एक एक करके दिखाता हूँ, आपको क्वालिटी का पता चलेगा क्या चीज़ दिखाई है दिल में। ये देखिए माशाल्लाह से, इधर एक दफ़ा कर ले, एक बार मैं आपको चला के दिखाता हूँ फिर एक एक करके आपको दिखाता हूँ। ये देखिए माशाल्लाह से ब्रीडर की क्वालिटी ये देख सकते हैं माशाल्लाह से। अभी मैं आपको जल्दी से एक एक करके दिखाता हूँ और वीडियो को ख़त्म करते हैं। और ये अल्हम्दुलिल्लाह से बकरा खड़ा है, इसकी क्वालिटी देखिए, प्रिंट देखना, प्योर गुलाबी, कानों की लेंथ वगैरह भी आप चेक कर सकते हैं माशाल्लाह से। नंबर 1 के ऊपर ये रहा। एक एक करके हमारा दिखाने का मकसद ये होता है ताकि आगे वाले बंदे को पता चल जाए क्या चीज़ दिखा रहे हैं आप माशाल्लाह से। ये देखें, इनमें से 1 चाहिए 2 चाहिए वो भी मिल जाएंगी। अगर ये पूरा सेट चाहिए ना वो भी आपको मिल जाएगा। अगर 2-3 चाहिए उनका रेट डिफरेंट होगा। नंबर 1 के ऊपर ये ब्रीडर वाला विनर है, ये देख सकते हैं माशाल्लाह। और ये अल्हम्दुलिल्लाह से नंबर आ रही है अपना 2 के ऊपर ये बकरी आ रही है गुलाबी माशाल्लाह, आंखें भी आप चेक कर सकते हैं प्योर गुलाबी। और ये देखना इसको तकरीबन 1 माह हो गया ये क्रॉस हो गई है, ठीक है। नंबर आ रही है 2 के फिर है।
और ये नंबर आ रही है 3 के ऊपर, इसकी भी क्वालिटी वगैरह आप चेक कर सकते हैं। नंबर आ रही है 3 के ऊपर, ये भी क्रॉस होगी, इसको भी तकरीबन 1 माह हो गया है बनाने। ये नंबर आ रही है 3 के ऊपर। अभी आपको 4 नंबर दिखाता हूँ। और ये अल्हम्दुलिल्लाह से नंबर आ रही है 4 के ऊपर, ये भी राजनपुरी गुलाबी बिल्कुल तोते फेस में, और इसका नकोड़ा देखें बिल्कुल गुलाबी, ये देख सकते हैं। नंबर आ रही है 4 के ऊपर बनाना है, ये भी क्रॉस होगी माशाल्लाह से। और ये अल्हम्दुलिल्लाह से नंबर आ रही है 5 के ऊपर, इसकी भी क्वालिटी वगैरह आप चेक कर सकते हैं। और ये इसको जो हो गया 1.5 महीना हो गया, ये क्रॉस होगी, ये देख सकते हैं ये। और इसकी क्वालिटी देखें, ये दांतों में ये 2 दांत की है, ठीक है। अगर ये अकेली चाहिए ना, ये 25,000 की मिलेगी। अभी मैं आपको 6 नंबर दिखाता हूँ, ये देख सकते हैं। और ये अल्हम्दुलिल्लाह से नंबर आ रही है 7 के ऊपर। अभी मैं दोबारा आपको एक साथ सारी पट्टे दिखा दूंगा। इसको भी ये 1.5 महीना हो गया, ये क्रॉस लाल दुम्बे। बाकी देखना अल्लाह पाक की क्या कुदरत है इसको बनाने में। बाकी दुम्ब जो ना लाल है, बाकी जो ना प्योर गुलाबी तोता फेस में। और इसकी कानों की लेंथ भी देखिए, कोई भी निशान डब्बा नहीं है, सिर्फ लाल दुम्बे है। इनमें से जो आपको पसंद है फिर मुझे बता दें। आपको अल्हम्दुलिल्लाह सारी आपको एक साथ चला के दिखा देता हूँ। ये 7 जानवर है, हम आपको एक एक करके भी दिखा दिए। इंशाल्लाह से जो भी पहले रब्ता करेगा इंशाल्लाह डील उन्हीं के साथ होगी। वीडियो अच्छी लगी हो लाइक शेयर आपने लाजमी करना अपने दोस्तों के साथ। और ये देख सकते हैं अभी आपको एक साथ चला के ना, अभी इनका दोबारा भी आपको रेट बता दें। 18,500 के हिसाब से ये पूरा सेट मिलेगा बनाना है। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करना, और मेरा फेसबुक पेज को भी फॉलो करना है। और ये देख सकते हैं माशाल्लाह से ये 7 जानवरों का सेट है, बेहतरीन और प्यारा, ये देख सकते हैं। ठीक हो गया। ओके दोस्तों, अल्लाह हाफ़िज़।